हाँ जी, दिस इज़ ऋतिक रतन। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप लोग? तो आज हम लोग करवा रहे हैं बाइक की सर्विस। जो अपन सामान, इधर एक ब्लॉग आ रहा होगा, ये ब्लॉग देख लेना। उसमें मैं गाड़ी के सामान लेके आया था, लाइक ऑयल फिल्टर, फिर अपना इंजन ऑयल, अपना कूलेंट। तो ये डलवा रहे हैं क्योंकि ये ऑफिशियल वाले लोग ने मना कर दिया था मेरे को डालने से, और डिब्बी भी नहीं दी थी। ये वाला ब्लॉग देख लेना जो भी है। तो अभी अपन अपने घर के सामने एक गैरेज है, वहाँ से करवा रहे हैं। तो क्या उनके पास वो है नहीं, पहला स्टैंड बोलते हैं शायद, तो पहला स्टैंड है नहीं उनके पास। तो मैंने बोला मेरे पास पड़ा है घर पे, मैं लेके आता हूँ। तो अभी अपन घर आ गए हैं, स्ट्रेस कर रहे हैं, ऑलमोस्ट पहुँच ही गए हैं घर। तो उठाते हैं और भैया के पास चलते हैं। ये रहा, बहुत गंदा हो रहा है, बहुत गंदा हो रहा है कि बहुत टाइम से मैंने यूज़ नहीं करा है। अरे मैं बहुत केयरलेस हूँ, मतलब हर चीज़ पड़ी है मेरे पास, बस समय की बहुत दिक्कत है। तो थक गया हूँ यार। तो ये भैया को देते हैं, हाथ वाथ करवाते हैं। नीचे आ गए हैं हम लोग। तो ये हैं भैया अपने सामने, इनका रिपेयर करवाते हैं। फिर मिलता हूँ आपसे, सामान देने के बाद मिलता हूँ आपसे। तो बताना, जानता है तो बता कहाँ से। आप शानू भैया के दोस्त हो? क्या रहते हो? तेरे यहाँ ट्यूशन अपन पढ़ने। क्रिकेट खेलते थे ना। तो बाइक खुल गई है। थका दिया है यार आपने, यार ये कोई बात होती है क्या यार? ये थका दिया आपने मेरे को। क्या तेरी गाड़ी भी पड़ी है? हाँ। क्या पल्सर 220 तेरी है? नहीं नहीं, मेरे भैया की है। 5 मिनट तो यार ले क्या मेरा। अपन स्टैंड और लगा दें इसका, फिर आराम से वीडियो बनाना। हाँ, कौन कौन से नट खोले तो बता दो कम से कम। एक तो ये पूरी, मतलब पूरा इनने सीट निकाल दिया हाँ, है। ये सीट निकालने के बाद डायरेक्ट एक नट यहाँ से निकाला है, और कहाँ से निकाला? एक फर्स्ट नट है। नहीं, यहाँ से कोई भी नट नहीं था, एक ये नट निकाला है। टंकी के 2 नीचे नट आते हैं। नीचे कहाँ पर? एक बार चालू करो एक्सीडेंट। अच्छा, एक मिनट। तो अभी पूरा खुल जाए फिर मैं बताता हूँ। पहले स्टैंड पे लगा दिया है। अपने इधर पास में वेल्डिंग की शॉप कहाँ है? ये है ना? अच्छा भाई, ये वाले भैया कर देंगे? करते हैं, क्या करा अरे यार लेग गार्ड ज्वाइन करवाना है। कराते हैं। कहाँ तक होया है आप इस गाड़ी से? लद्दाख होया है? नहीं, समय नहीं मिला बाद। जी, गाड़ी होने के बाद तुम लद्दाख नहीं गए? मैं ताजिब की बात कर रहा हूँ। भाई मैंने खरीदी उसके लिए थी, पर क्या होता है जब चीज़ें बिगड़ती हैं तो दिक्कतें आती हैं। तो मैंने बोला अब चला तो पा नहीं रहा हूँ, इसको चलाने वाला चाहिए। जैसे कि ये बाहर हो चुका है। ये टंकी ऐसे देखती है इसलिए। ये फिल्टर है भाई। इसलिए तो माता बच्ची है इसमें। इतने नट तो किसी गाड़ी में नहीं खोल रहे। क्या चैनल है इनके? ऋतिक रविंद्र, ये इंस्टा आई डी लिखी हुई है, इस पर सब मिल जाएगा आपको। बहुत नट खोलने पड़ते हैं यार इसके लिए। अरे बाढ़ लग जाती है, पसंद ही नहीं करते कंपनी वाले से।
टेपेड चेन वगैरह का क्या लेते हो आप चार्जेस? टेपेड चेन वगैरह टाइट करने का क्या लेते हो? 1400 रुपये चार्ज देते। 1400 रुपये लेते हैं। ये अपने यहाँ नहीं है, कंपनी साइड है। कंपनी से करवाते हो आप? नहीं, अपन कंपनी की रूल लेते हैं। ये कंपनी इसका 800 रुपये चार्जेस लेते हैं ना, तो अपन 500 रुपये चार्जेस ले रहे हैं। अगर कंपनी 2000 रुपये ले रही है ना, तो अपन 1400 रुपये चार्जेस ले रहे हैं। कंपनी में 2000 रुपये चार्जेस है इसका टैपेट का। तो गाड़ी भी जैसी है ना यार। मैंने अभी चेंज करवाया वही, पता है आपको, 400 रुपये। अभी फिर वो चलाने में मज़ा नहीं आ रहा, तो मैं पूरा चेंज करवा देते हैं। टॉपअप करवाना था, टॉपअप करवाने का मज़ा नहीं आ रहा चलाने में, तो मैं पूरा चेंज करवा देता रहता ही है गाड़ी में। और खुल जाएगा फिल्टर, पता है? क्योंकि जब मैंने इसको फ्लैश करवाया था ना, मैं गया था केरल लेके इसको, तो मैंने फ्लैश करवाया था। फ्लैश पूरा इंजन पूरा सब कुछ स्क्रीन करवाया था। उस बंदे ने क्या मतलब क्या करो, पूरा टंकी उनकी सब निकाल दी, पूरे खोखली गाड़ी कर दी उसने। हाँ, तो वो करने में कुछ भी नहीं है, पता है? इसमें खोखली करने में कुछ भी नहीं है। और फिटिंग में देखना कैसी माता बच्ची है कि नट ऐसे ऐसे फिटिंग करना पड़ेंगे, कहने की हद नहीं। तो टंकी निकालने में कुछ है थोड़ी ना उसका, सेंसर ये निकल जाएगा, मोटर लगी है बस उसमें। नहीं, टंकी अपन को निकालने की जरूरत ही नहीं है, बस फिल्टर खुल गया अपन। देखो फिल्टर देखो, मेरे को पूरा ही खत्म हो गया वो। लगे रहता है। देखा नहीं। लॉक बना लो। चलो कैसे रहता है क्या ये? उंगली उसमें पता है, एक नहीं उंगली उसमें एक थोड़ी ना, कई पे लगे रहते हैं। पकड़ कर लेते हैं। हाँ, अब देखो टंकी कितने लीटर की है, तुम ही देखो। 12-15 के आसपास कुछ, 12-15। एनएस का भी पता है, यही मॉडल है इसमें। एनएस का उनने यही मॉडल बनाई है, वो थोड़े फीचर अलग कर दिए उसके। मैं पहले वही लेना चाहता था, NS लेना चाहता, पर वो क्या सीसी कम थी, हमें वो सीसी ज़्यादा चाहिए थी। मैं तो बेनिली लेना चाहता था, पर मेरे और पास लाइसेंस नहीं बेंटली क्या बाइक है यार, उसे चलाने के भैया मजे ही अलग है, पता है? था। मजे ही अलग आते हैं उसे चलाने के। मैंने बहुत चलाई बेंटली, मैंने सेकंड हैंड ली थी 140 में, और फिर मैंने 140 में बेच दी उसे 1 साल चला के, क्योंकि मैंने ली थी 7 महीने पुरानी गाड़ी। इसका फिर एक वैशाली पे एक भैया है, उनने भी उसी पे थे, बजाज पे थे वो भी। एक बार उनसे करवाया था, पर उनका काम जमा नहीं मेरे को।
अब कूलेंट निकाल देते इसका, हैं? कूलेंट निकाल ले इसका। आप फास्ट कर दोगे क्या इसे? मेरे को बस क्या है, दिखाना क्या है कि नट कौन कौन से खुल रहे हैं। कभी का राइड पे कोई भी कुछ हो जाए तो देखने का समझ तो आएगा, हाँ ये चीज़ें खोलनी है। सही है। इससे नहीं खुलेगा, वो जो एफ आता है ना उससे खुलेगा वो। पिंचेस से ना हम्म लॉक बहुत टाइट करते हैं। पड़ेगा। वो कोने वाला है ना, इसके उधर वाला। इससे नहीं खुलेगा। खुलते जाएगा, इसका टूट गया है ये। उससे एग्जैक्ट खुल जाता है वो जो चीज़ है ना आपके हाथ में। हाँ ये इससे हाल पकड़ के भेजा। कल वैसे भी जाना होगा ही मार्केट में तो। फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं है, ले आना तुम्हारे। ये खुला दिया उसने? मैंने पहले भी यूज़ किया है मैंने उसको। देर आ रही है यार। एक को लाना पड़ेगा लगता है। लाना पड़ेगा कम है। अभी तो जितना उतना तो डाले अपन। डेढ़ लीटर कुछ डलता होगा इसमें। 1 लीटर से ज़्यादा डलता है। तेल पाती है। मिनिमम भी नहीं आया उसका। नहीं आ गया ना, मिनिमम आ गया ना, ये देखो। थोड़ा और भरना पड़ेगा उसको। ठीक है, यहाँ तक हो गया। ठीक है, हो गया ना, मतलब अब बराबर आपको ही क्या करना है, जी रेगुलेटर तो फुल भर गया, अब इस बोतल में भरना है। ठीक है ना, ये बोतल भरना है आपको आप ही यहाँ तक। भरना, मैं कहीं नहीं भर रहा। जब भी आओगे भर दीजिए।
बहुत ज़्यादा ऑयल है इंजन में, पता है इसमें सीजिंग का कारण रहता है। 1.5 लीटर डलता है ना इसमें भाई, हम्म। ज़्यादा है ऐसा लग तो रहा। 2.5 लीटर ऑयल डाल दिया। नहीं नहीं, 1.5 लीटर पूरा डलेगा ये, 1.5 डलता वो है। तो अभी डलेगा, हम्म, लेकिन अभी पहले बहुत डाल दिया ऑयल, पता है। हो सकता है कि रात के समय पे किया था, उतार के करना पड़ेगा नहीं नहीं, वो अवेली क्या है, ना। अवेली झुकाएंगे एक बार, पूरा आ जाए। अब 2 मिनट तुम पीछे से पकड़ना बस, अपन झुका देते हैं। ज़्यादा था है ना ऑयल। बहुत। कितना होगा ये, 2 लीटर से तो ऊपर लग रहा है मेरे को। लो बनाना है इसकी नेट की वीडियो, ये तो पता ही हो। चढ़ गई, ये ऑयल लीकेज इसी कारण कर रहा है, पता है, वरना अंदर कुछ दिक्कत नहीं है इसकी। वो ना सफाई वाला काम करता है इसलिए।
गई चूड़ी पे चूड़ी। डाली हाँ और जितने छोटे भैया के गैरेज में ऐसा डाली हाँ तो सारे पेंशन डाली ये छोटे भैया अरे लपास है। केवल लप्पा छोटे मोटे भी नहीं। लो चलो क्या हो गया तो भैया चैनल का नाम क्या टाइप नहीं कर पाओगे। MB07 लिख लो। क्या MB07 उस पे आ जाएगा ऋतिक रंजन के नाम। आई एम द 20 इंस्टा पे यूट्यूब पे हाँ दोनों पे ही है। चलो चला ये डाली पे डाली इसमें भी है क्या? बस लूप किट रह गई, फुल सर्विसिंग हो गई है इसकी। क्या रह गई है? लूप किट रह गई, बस बाकी सब फुल सर्विसिंग हो गई। चेन लूप वो ये ले आऊँगा मैं। चलो गाइस सर्विस कंप्लीट हो गई है। भैया के पास ही रख रहा हूँ स्टैंड फिलहाल में, तो केवल चेन लूप वगैरह करनी पड़ेगी क्योंकि बहुत गंदी हो गई। गोल्डन कलर की थी, काली पीली हो गई है वो। तो वो तो घिसने का तो होगा ना आपके पास कि वो भी लेके आना पड़ेगा? नहीं, वो भी लेके ये साथ में आएगा। फिर वो अपन पेट्रोल से धो के और फिर लूप पानी से मार के और फिर सुखा के और फिर करेंगे। प्रेशर वॉश है आपके पास? हाँ सब है ना टोटल। धोने दे रहे हैं आपको वो लोग? हाँ, अपना अलग से जगह है ना कहाँ? जी, यहाँ करते हैं अपन वॉश तो। इनके? हाँ ये अपनी है। अच्छा, तो वो ले आएंगे अपन, चेन लूप और चेन क्लीनर ले आएंगे ब्रश के साथ, तो ये धुलवा लेंगे। चलो फिर मिलता है जो भी होता है। अभी राइड पे हैं। भैया निकाल दो यार, आप ही पकड़ लो, मैं ये मैं निकाल देता हूँ। ये जो डिब्बी की बात कर रहे हैं, ये डिब्बी की बात कर रहे हैं। हाँ समझ गया, वो ये लगी प्लास्टिक। तो आपके वो जुगाड़ है ना, उससे मंगवाओ ना ये। मंगा लेंगे, ठीक है। उससे ना क्या हुआ मैं बता दूँ ठीक से। सो गाइस अभी हम लोग ब्रेक पे डलवाने आए हैं, मतलब ब्रेक पे डलवाना है। ये आगे का पूरा जाम हो गया था, तो डायरेक्ट ब्लॉक स्टार्ट हो रहा है, मतलब डायरेक्ट स्टार्ट कर रहा हूँ। पता नहीं क्या है, क्या उड़ती हुई तीर चल रही है, पता नहीं जीवन में। अभी फिलहाल में ये चल रहा है, अब पता नहीं इसका कितना क्या लगेंगे, देखते हैं। ये सिस्टम है अभी फिलहाल में। छोटी गोल्ट वाली सेम जगह पे जहाँ से मैंने गाड़ी का सामान लिया था। मिलता हूँ उनसे, जैसा होता दिखाता हूँ। तो नहा धो के आ जाऊँ, कैसे आ जाऊँ?
अरे बेटा तो फेमस होने वाला है वो बहुत जल्दी। हीरो बना देंगे देखो भैया। तैयार हो जाएगा। अभी तो लिए अभी तो फोन आ तुम्हारे सामने। अभी बोल रहे थे नहीं गाड़ी लूंगा नहीं गाड़ी है ना। ऐलान पहले से ही हो गया था मुजरा पहले हो गया क्या? मुजरा पहले हो गया। मुजरा पहले हो गया और हाथ में मारा लग लिए क्या गाड़ी खुशी में। तो बली तो लगती है ना नई गाड़ी को दीदी। बली दे दी क्या? बड़ा नसीबों से बैठी हूँ बेटा। अरे हाथ में पिन यार स्टेपलायर की पिन मार ली हाथ में गन की। दाड़ दाड़ ये कवर लगा रहे थे भाई साहब।